दोस्तों ये केबल कट गई है। इसके अलग अलग टुकड़े कर दिए लोगों ने, मतलब पतंग पतंग से कट गई। हाईटेक केबल थी इसका। एक मोटू का यहाँ पड़ा हुआ है वहाँ है। दूसरा और ट्रक के पीछे ट्रक से कटी हुई है केबल। लग तो रहा है ये चल रहा है। तो पोल भी दिख रहा कटा हुआ, पोल सब काटी होगी। यहाँ पर है इसका दूसरा मुँह इस साइड है। गाड़ी निकल रही इधर, वहाँ से भी कटी है। एक मेरा दोस्त यहाँ पर खड़ा है केबल लेके दूसरा मुँह। हाँ ना, 3 जगह से कटी है। निकली थी दूसरा मुँह। उधर हमारे बैग मशीन रखे हैं और तीसरा मुँह है, मतलब तीसरा कट है उसका। यहाँ से तीसरा मुँह कट। हमारे बैग मशीन यहाँ पे रखे हुए हैं। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू फॉर वॉचिंग।